નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલમાં આજે આપણે ધોરણ આઠના હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર એકની સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોઈશું આપણે આ ચેનલમાં ધોરણ આઠના સ્વાધ્યાયના બધા જ પાઠના સોલ્યુશનની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં મળી જશે તો ચાલો આપણે શરૂ કરીએ ધોરણ 8 ની હિન્દી મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જોઈએ આપણે તેની અંદર સૌપ્રથમ અભ્યાસ જોઈશું પ્રશ્ન નંબર એક નિર્દેશિત વિષય કે બારે મેં પત્ર લીખીએ તો જોઈએ નંબર એક आपने की हुई अपनी यात्रा प्रवास का वर्णन करते हुए अपने मित्रों को पत्र लिखिए जो ये, रमेश पुरोहित चार आकाश गंगा डेरी रोड राजकोट सत्तावीस बार बेहजार तेरह प्रिय मित्र हितेश जय हिंद तुम्हारा पत्र तीन दिन पहले आया था लेकिन मैं कन्याकुमारी के प्रवास में था और कल ही लौटा हूँ कन्याकुमारी भारत का प्रसिद्ध तीर्थ स्थान है यह तमिलनाडु राज्य में भारत के एकदम दक्षिणी सिरे पर स्थित है हम दादर मद्रास एक्सप्रेस ट्रेन से चेन्नई पहुँचे हम वहाँ के मीनाक्षी होटल में ठहरे वहाँ दिसंबर महीने से ही काफ़ी ठंड पड़ने लगी है दूसरे दिन हम एस टी बस द्वारा कन्याकुमारी की ओर चल पड़े सारा मार्ग नारियल के वृक्षों से भरा हुआ है हरियाली देख कर मन झूम उठा है कन्याकुमारी एक छोटा सा कस्बा है हमने शाम के समय समुद्र तट पर भारी भीड़ देखी लोग का का सूर्यास्त देखने के लिए हुए थे सूर्य वैसा भव्य रूप ने पहले कहीं नहीं देखा अगले दिन कन्याकुमारी का प्राचीन मंदिर और विवेकानंद शिला स्मारक देखा विवेकानंद की सुंदर मूर्ति दर्शनीय है हमने कन्याकुमारी के बाजार के शंख और सिपों में बनी हुई कुछ वस्तुएं और अल्बम खरीदे कुछ चित्र में तुम्हें भेज रहा हूँ शेष कुशल है अपने माता पिता से मेरा प्रणाम कहना तुम्हारा मित्र विनय नंबर बे बीमारी के अवकाश के लिए कक्षा शिक्षक को पत्र लिखे पच्चीस आशा सदन महात्मा गांधी मार्ग राजकोट अठाईस ग्यारह दो हजार तेरह आदरणीय गुरुवार कक्षा आठ ब कल शाम मुझे जोर की ठंड लगकर लगकर बुखार आ गया डॉक्टर को दिखाया उन्होंने बताया कि यह मलेरिया बुखार है और इसका कुछ दिन तक ठीक ढंग से उपचार करना होगा स्वस्थ होने में कम से कम एक सप्ताह तो लग ही जाएगा अंत एवं प्रार्थना है कि मुझे एक सप्ताह का अवकाश प्रदान करें इस बीच मेरी पढ़ाई का जो नुकसान होगा मैं स्वस्थ होते ही उसकी पूर्ति कर लूंगा आपका आजकारी शिष्य महिपाल रांदेरिया कक्षा आठ ब पे नंबर त्रन अपने स्कूल की किसी समस्या के बारे में प्रधानाचार्य को पत्र लिखिए तो ओमान प्रधानाचार्य सरदार विद्या विद्यालय के पुस्तकालय में विज्ञान और वैज्ञानिकों से संबंधित पुस्तकें न होना आदरणीय गुरुजी जी सविनय निवेदन के है कि हमारे विद्यालय के पुस्तकालय में साहित्य की पुस्तकों की भरमार है एक एक लेखक की कई कई पुस्तकें हैं इन पुस्तकों में कविता कहानी और उपन्यास आदि रचनाएं हैं परंतु विज्ञान से संबंधित पुस्तकें नहीं है वैज्ञानिकों की जीवनी संबंधी पुस्तक तो एक भी नहीं है ऐसी पुस्तकें पढ़ने से बहुत प्रेरणा मिलती है वैज्ञानिकों के अनुभव विज्ञान के प्रति रुचि जागते हैं पुस्तकालय में इनका अभाव बहुत खटका, खटकता है आशा है आप इस अभाव की पूर्ति पर ध्यान देंगे आपका आज्ञाकारी शिष्य सुधीर कापड़िया कक्षा अ प्रश्न नंबर बे सोचिए और समझिए नंबर एक अगर तुम्हें मोबाइल फोन पर अपने मित्र को एसएमएस द्वारा बधाई संदेश भेजना हो तो क्या लिखोगे तो जो ये, मेरे प्यारे रामू विद्यालय विद्यालयीन वक्तृत्व स्पर्धा में प्रथम आने पर ढेर सारी बधाइया अपनी ओर से मैं टाइफिन टाइटन खड़ी खड़ी भेज रहा भेज रहा हूँ अब तो पार्टी में ही मिलेंगे अभिनंदन तुम्हारा ही निखिल नंबर बे तुमने इस बार छुट्टियों में क्या क्या किया यह अपने मित्र को कंप्यूटर पर ईमेल द्वारा बताना हो तो क्या लिखोगे तो जो ये, प्रेम कुंज स्टेशन रोड अहमदाबाद 20 नवंबर 2013 प्रिय अविनाश इस बार हमने छुट्टियों अहमदाबाद में ही बिताने का निर्णय किया था इसलिए मुझे इस अवकाश का उचित ढंग से उपयोग करना था मैं नित्य प्रातः काल व्यायामशाला जाता था वह तरह तरह के व्यायाम के साथ साथ योग का भी अभ्यास करता था दोपहर को भोजन के बाद कुछ समय दूरदर्शन देखता था अपराहन में साइकिल पर बैठकर मैं कंप्यूटर क्लास में जाता था मैं नित्य प्रातःकाल व्यायामशाला जाता था वह तरह तरह के व्यायाम के साथ साथ योग का भी अभ्यास करता था दोपहर को भोजन के बाद कुछ समय दूरदर्शन देखता था अपराहन में साइकिल पर बैठकर मैं कंप्यूटर क्लास में जाता था प्रश्न नंबर त्री दिए गए प्रशासकीय शब्दों के आधार पर वाक्य बनाइए नंबर एक अधीक्षक तो शर्मा जी कई वर्षों तक रेडियो के समाचार विभाग के अधीक्षक रहे नंबर बे प्रभारी तो उसने सूचना विभाग के प्रभारी का पद संभाला नंबर त्रन आयकर आयकर छिपाना अपराध है नंबर चार प्रशासन पूर्व सूचना मिलने पर भी प्रशासन ने कोई सक्रियता नहीं दिखाई प्रश्न नंबर चार डायरी के रूप में लिखिए तो नंबर एक किसी एक पूरे दिन के अपने अनुभव का विवरण अहमदाबाद सोल सोलह अक्टूबर दो हजार तेरह कल 16 अक्टूबर थी नवरात्रि का पहला दिन एक तरफ मन में उमंग और दूसरी तरफ चिंता थी उमंग इस बात की थी कि दांडिया रास देखने खेलने को मिलेगा वाद्यों की मधुर धुने कानों में रस खोलेगी चिंता इस बात की थी कि कुछ ही दिनों में प्रथम सत्र की परीक्षाएं होने वाली थी पहला प्रश्न पत्र अंग्रेजी का था पता नहीं इस विषय के प्रति मुझे क्यों अरुचि थी थोड़ी तैयारी की थी पर बहुत काम बाकी था चिंता न कर क्या सब कुछ अम्बा मैया पर छोड़कर निश्चित हो गया नंबर बे वार्षिक महोत्सव के सर्वश्रेष्ठ वक्ता का पुरस्कार मिलने का आपका अनुभव मुंबई बारह जनवरी दो हजार चौदह हमारे विद्यालय का इस वर्ष का वार्षिकोत्सव मेरे लिए एक सुनहरी यादगार घटना बन गया है उत्सव में वक्तृत्व स्पर्धा का भी आयोजन था विषय था विज्ञान शाप या वरदान स्पर्धा का अंतिम वक्ता में था लेकिन मुझे प्रथम पुरस्कार मिला मित्र हैरान थे कि यह बहुत कम बोलने वाला आज इतना धड़ाधड़ कैसे बोल रहा है सचमुच उस समय मेरी वाणी पर सरस्वती विराजमान हो गई थी शाम को पिताजी घर लौटे तो बहुत खुश थे उन्होंने अदालत में प्रतिवादी के वकील को अपनी दलीलों से परास्त कर दिया था सचमुच आज का दिन तो हमारे लिए सरस्वती का दिन ही था नंबर त्रन अपने जीवन का कोई सुखद अनुभव सूरत सत्रह नवंबर दो हजार तेरह आज का दिन तो सचमुच अविस्मरणीय रहा दिवाली के मेले में जाने के लिए माँ ने बीस रुपये दिए थे अब इस छोटी सी रकम में क्या मेले का आनंद लिया जा सकता है इसमें पाँच रुपये तो बस के किराए ले किराए के लिए ही थे मैं मेले में जाने के लिए निकल ही रहा था कि मेरे मामा जी आ गए वे बोले मेला देख देखे तो मुझे भी बरसों हो गए चलो मैं भी आज मेले का आनंद ले लूं मैं मामा जी की बाइक पर सवार हुआ और फटफट -फट करती हुई उनकी बाइक सड़क पर हवा से बातें करने लगी मेले में हमने खूब आनंद लिया समोसे खाए लस्सी पी गुलाब जामुन का स्वाद लिया फोटो खिंचवाई निशानेबाजी में इनाम जीता और चरखी पर बैठे हाथी की सवारी का भी आनंद लिया इतना सब आनंद लेने के बावजूद मेरे बीस रुपये जैसे ही तैसे जेब में पड़े रहे मेले में घूमने का वह सुखद अनुभव शायद ही कभी भूल पाऊँ इसका श्रेय मामा जी को है ત્યાર પછી આપણે જોઈએ તેની અંદર સ્વાધ્યાય પ્રશ્ન નંબર એક નીચે દઈએ ગઈએ ડાયરી કે અંશકા આપની માતૃભાષા મેં અનુવાદ કીધીએ જોઈએ આપણે માતૃભાષાની અંદર અનુવાદ કે આજ તારીખ દસ ઓગસ્ટ બે હજાર અગિયાર રાત્રે ઊંઘ આવતી નહોતી આનંદનો પાર નહોતો નહોતો ક્યારે સવાર પડે તેની રાહ જોતો હતો સ્કૂલમાંથી પર્યટનમાં જવાના આનંદની કલ્પના કરતાં કરતાં મને ઊંઘ આવી ગઈ વહેલી સવારે ચાર વાગે એલારામ વાગ્યો અને મમ્મીનો અવાજ સંભળાયો રાકેશ ઉઠ ચાર વાગી ગયા હું આનંદ અને ઉત્સાહથી ઉઠ્યો મનમાં ડર પણ હતો કે ગુરુજી ધમકાવે નહીં સ્નાન વગેરે પતાવીને સ્કૂલે પહોંચ્યો બધા સાથીઓ આવી પહોંચ્યા હતા ગુરુજીએ સૌને બસમાં બેસાડ્યા અને અમે પર્યટન માટે નીકળી પડ્યા તો ફરી મળીશું આપણે ધોરણ આઠના હિન્દી વિષયની સ્વાધ્યાયના પાઠ નંબર બેના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આપણી આ ચેનલને લાઈક કરવાનું અને શેર કરવાનું ભૂલશો નહીં તો આ સ્વાધ્યાયના બધા જ પાઠના વિડીયો તમને વોટ્સએપમાં પ્રાપ્ત કરવા માટે આપણા વોટ્સએપ ગ્રુપમાં જરૂરથી જોડાઈ જજો